दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि खिलाफत उस्मानिया में शेर से ज्यादा भेड़िए को अहमियत क्यों दी जाती थी? तो भेड़िया खुददार और गैरतमंद जानवर है। ये कभी गुलामी की जिंदगी नहीं गुजारता। अगर इसे कैद कर लिया जाए तो ये खाना पीना छोड़ देता है। भेड़िया कभी मुर्दार जानवर नहीं खाता और ये अपने माँ बहन की तरफ कभी शौहत की नजर से नहीं देखता। अरबी में भेड़िए को इब्नुल बार कहा जाता है, यानी नेक बेटा। जब इसके माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं तो ये के लिए शिकार करता है और उनका ख्याल रखता है। पूरी जिंदगी भेड़िया एक भेड़े के साथ अपनी पूरी जिंदगी गुजार देता है। इसीलिए तुर्क लोग अपने आप को शेर के बजाय भेड़िए से तस्बीह देते हैं। तो आपको भेड़िया पसंद है या शेर? तो कमेंट में जरूर बताएं।